सर्दी जुकाम खांसी दूर भगाने के लिए घरेलू नुस्खे। सबसे पहले आप गैस पर भगोनी रखेंगे, उसमें 2 कप पानी रखेंगे, 6 तेज पत्ते के टुकड़े डालेंगे, 1 अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके डालेंगे, 3 फूल वाली लौंग डालेंगे, 1 छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का डालेंगे। इन सबको उबालने के बाद में आप 2 कप की जगह 1 कप रह जाए तो उसे छान लीजिए और बड़ों को 4 चम्मच, छोटों को 1 चम्मच और 10 साल वाले बच्चे को 2 चम्मच दीजिए। उसमें आप थोड़ा सा चुटकी भर सेंधा नमक भी डाल सकते हैं। बहुत फ़ायदा होगा। 3 दिन के अंदर ये सारी चीज़ें आपकी दूर हो जाएंगी। थैंक यू।